अज की पीढ़ी विच कई सिख सरदार अपना ही इतिहास भुल कुछ बेतुके लोगों तो इंस्पायर हो के जोकर बन सोशल मीडिया के लोगों नूं हसा रहे ने और जां कह लईए खुद का मखौल बना रहे ने मे बी फॉर फ्यू ऑनलाइन व्यूज और फेम। 20वीं सदी के एंड तो लैके हुण तक सिख योधे सूरमें की कौम तो किवें साजिशां के तहत नचारां की कौम तब्दील किया गया ये गल कोई छोटी मोटी प्लैनिंग नाल कदे भी पॉसीबल नहीं सी। 1984 तो बाद विद ऑल ड्यू कॉन्सपिरेसी जिवें संता बंता दे जोक्स अखबारां मैगजीना विच छपने स्टार्ट होए एंड बॉलीवुड दीआं मूवीज़ विच हुण तक जिवें सरदार चेहरा पोर्ट्रे कीता गया जां कह लो कीता जांदा उहदे तो वी कुछ उहनां लोकां दी सोच दा जरूर पता चल जांदा है जिन्हां नूं सिखां तो किते ना किते कोई ना कोई डूंघी जैलसी जरूर है। वह चाहे अक्षय कुमार की 2008 विच आई कॉमेडी मूवी जिसका नाम फॉर नो रीजन सिंह इज किंग रखा गया जिस मूवी विच किरदारां वल्लों रेडीमेड पग्गां ते बन्नियां ही नाल दी नाल एज एन सरदार करैक्टर कुछ वह हरकतां भी कीतियां गईयां जो असल जिंदगी विच कोई आम सिख सरदार कदे भी नहीं करता। सिखां दे राजे तां भुल जाओ। इस तों वी किते उत्ते है बॉलीवुड दा नामी ग्रामी कमेडियन जॉनी लीवर जिन्हें 1996 विच आई एक मूवी राजा हिंदुस्तानी विच क्लीन शेव नाल पग बन के पुठियां सिद्धियां हरकतां नाल सरदार बंदे नूं दुनिया अगे जिवें पेश कीता ओह वी हैरान करदा है कि क्यों किथे देखे ने इन्हां ने इदां दे सरदार। गल इत्थे ही नहीं मुकदी जदों पंजाब दा पुत कहाउण वाला सनी देओल जिन्हें नो डाउट बॉर्डर वर्गी मूवी विच जरूर एक सिख फौजी सरदार दा कैरेक्टर प्ले तां कीता सी बट ना जाने क्यों एदी ही 2005 विच आई एक मूवी जो बोले सो निहाल वर्गा रिलीजियस टाइटल यूज करन तो बाद भी इस मूवी विच जो कुछ भी दिखाया गया उहदे उत्ते कई सवाल तो खड़े होणगे ही होणगे। ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਕਈ ਹੋਰ ਮੂਵੀਜ਼ ਐਂਡ ਕਰੈਕਟਰਸ ਦੱਸੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਸਰਦਾਰਾਂ ਦਾ ਰੋਲ ਬਸ ਇੱਕ ਜੋਕਰ ਕਿਰਦਾਰ ਤੱਕ ਹੀ ਸੀਮਤ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ। ਇੱਕ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖੀ ਜਾਂ ਟੀਵੀ ਮੀਡੀਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਟੀਵੀ ਸ਼ੋਜ਼ ਮੂਵੀਜ਼ ਸੌਂਗ ਦਾ ਬਹੁਤ ਅਹਿਮ ਰੋਲ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਹਰ ਵਰਗ ਤੇ ਬਹੁਤ ਡੂੰਘਾ ਅਸਰ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਐਂਡ ਇੱਕ ਸਟੀਰੀਓਟਾਈਪ ਬਣਾਉਣਾ ਬਹੁਤ ਸੌਖਾ ਹੈ ਕਿਸੇ ਵੀ ਇੱਕ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਬਾਰੇ ਜਸਟ ਇੱਕ ਇਸ ਟੀਵੀ ਦੇ ਸੋਰਸ ਤੋਂ ਜਿਹਦੀ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਹਾਲ ਫਿਲਹਾਲ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋਈ ਬਾਲੀਵੁੱਡ ਮੂਵੀ ਦਾ ਕੇਰਲਾ ਸਟੋਰੀ ਐਂਡ ਦਾ ਕਸ਼ਮੀਰ ਫਾਈਲਸ ਵੀ ਹਨ। ਹਰ ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਜੋ ਆਪਣਾ ਦਿਮਾਗ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕੈਨ ਈਜ਼ੀਲੀ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਵਾਈ ਦੇ ਮੇਕਿੰਗ ਦੀਸ ਕਾਈਂਡ ਆਫ ਮੂਵੀਜ਼ ਐਂਡ ਹੂ ਪ੍ਰੋਬੇਬਲੀ ਫੋਰਸਿੰਗ ਦੈਮ ਟੂ ਮੇਕ ਇਟ। ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਨੌਨ ਸਿੱਖ ਲੋਕ ਜੋ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਸਿਰਫ ਇਸ ਇੱਕ ਟੀਵੀ ਦੇ ਮੀਡੀਅਮ ਥਰੂ ਹੀ ਦੇਖਦੇ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਹੀ ਇਮੇਜ ਛੱਪ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਟੀਵੀ 'ਤੇ ਦੇਖੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਹੀ ਆਪਣੇ ਕਈ ਸਿੱਖ ਸਰਦਾਰ ਬੱਚੇ ਸਕੂਲਾਂ ਵਿੱਚ ਇਸ ਸਟੀਰੀਓਟਾਈਪ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੋ ਕੇ ਬੁਲੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਹੋਰ ਤੇ ਹੋਰ ਸਰਦਾਰਾਂ ਦੇ 12 ਵਜਣ ਵਾਲਾ ਇੱਕ ਕਾਮਨ ਮਜ਼ਾਕ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਮ ਹੀ ਸੁਣਿਆ ਹੋਣਾ ਬਟ ਅਨਫੋਰਚੁਨੇਟਲੀ ਮੋਸਟ ਆਫ ਅਸ ਡੋਂਟ ਇਵਨ ਨੋ ਦਾ ਮੀਨਿੰਗ ਆਫ ਦੈਟ ਜੋਕ। ਆਓ ਅੱਜ ਇਸ ਚੈਨਲ ਪੰਜਾਬ 46 ਨੂੰ ਬਰੀਫਲੀ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਐਜ਼ ਐਨ ਜੋਕਰ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਕਰਨ ਪਿੱਛੇ ਦੀ ਇਹ ਸੋਚੀ ਸਮਝੀ ਸਾਰੀ ਕੌਨਸਪਰੇਸੀ। ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਕਿੰਨਾ ਲਈ ਕੀ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਇਹਦੀ ਗੱਲ 'ਤੇ ਮੈਂ ਸ਼ਾਇਦ ਅੱਜ ਛੇੜਾਂ ਵੀ ਨਾ ਬਟ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇਸ਼ ਲਈ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਹਿੱਕਾਂ ਵਿੱਚ ਗੋਲੀਆਂ ਖਾਧੀਆਂ ਹੋਣ ਜਾਂ ਫਾਂਸੀ ਦੇ ਰਸਤੇ ਚੁੰਮੇ ਹੋਣ ਹਰੀ ਕ੍ਰਾਂਤੀ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਯੋਗਦਾਨ ਪਾਇਆ ਹੋਵੇ ਕਈ ਵਾਰ ਉੱਜੜਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਮੁੜ ਆਪ ਵਸੇ ਹੋਣ ਨਾਦਰ ਸ਼ਾਹ ਕੋਲੋਂ ਟਕੇ ਟਕੇ 'ਤੇ ਵਿਕ ਰਹੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਬਚਾਈਆਂ ਹੋਣ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਗੋਰਿਆਂ ਹੱਥੋਂ ਗੁਲਾਮ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਰਦਾਰਾਂ ਕਰਕੇ 100 ਸਾਲ ਪੰਜਾਬ ਜਾਂ ਕਹਿ ਲਓ ਸਿੱਖ ਅੰਪਾਇਰ ਆਜ਼ਾਦ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਹਿੱਕ ਦੇ ਯੋਰ 'ਤੇ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਫਤਿਹ ਕੀਤਾ ਹੋਵੇ ਉਹ ਸਰਦਾਰ ਇਹਨਾਂ ਫਿਲਮਾਂ ਵਿੱਚ ਦਿਖਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨਕਲੀ ਕਰੈਕਟਰ ਨਕਲੀ ਸਰਦਾਰ ਔਰ ਜਾਂ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਸੰਤਾ ਬੰਤਾ ਦੇ ਜੋਕਸ ਵਰਗੇ ਤਾਂ ਕਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੇ ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਆਹ ਕੁਝ ਵਰਤਾਰਾ ਕਿਉਂ। ਅਯੋਧੇ ਸੂਰਮਿਆਂ ਦੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਇੱਕਦਮ ਹੀ ਚੁਟਕਲਿਆਂ ਦਾ ਪਾਠ ਕਿਉਂ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਜੇ ਲੱਭਣ ਤੁਰੀਏ ਤਾਂ ਪਹਿਲੀ ਮਿਸਾਲ 1984 ਵਿੱਚ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਦੀ ਅਸੈਸੀਨੇਸ਼ਨ ਤੋਂ 4 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਬੜੀ ਪਲੈਨਿੰਗ ਨਾਲ 1988 ਵਿੱਚ ਚੈਨਲ ਦੂਰਦਰਸ਼ਨ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੰਧਲੀ ਵਿੱਚ ਸੰਤਾ ਬੰਤਾ ਨਾਮ ਦੇ 2 ਸਰਦਾਰ ਕਰੈਕਟਰਸ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੇ ਗਏ ਜੋ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਸਰਦਾਰ ਸਤਵੰਤ ਸਿੰਘ ਅਤੇ ਸਰਦਾਰ ਬੇਅੰਤ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਯੂਜ਼ ਕਰਕੇ ਲਿਖੇ ਗਏ ਸਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਨੂੰ ਗੋਲੀਆਂ ਮਾਰ ਅਕਾਲ ਤਖ਼ਤ ਸਾਹਿਬ 'ਤੇ ਕੀਤੇ ਹਮਲੇ ਦਾ ਬਦਲਾ ਲਿਆ ਸੀ। ਉਸ ਦੂਰਦਰਸ਼ਨ ਦੇ ਸੰਧਲੀ ਨਾਮ ਦੇ ਡਰਾਮੇ ਤੋਂ ਬਸ ਸੰਤਾ ਬੰਤਾ ਕਰੈਕਟਰਸ ਦਾ ਇੱਕ ਹੀ ਕੰਮ ਸੀ ਕਿ ਆਪਣਾ ਮਖੌਲ ਬਣਾ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਹਸਾਉਣਾ। ਇਹ ਗੱਲ ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਬੜਿਆਂ ਲਈ ਛੋਟੀ ਸੀ ਬਟ ਉਹਨਾਂ ਸਮਿਆਂ ਵਿੱਚ ਕਿਉਂਕਿ ਐਂਟਰਟੇਨਮੈਂਟ ਦਾ ਇੱਕ ਹੀ ਚੈਨਲ ਦੂਰਦਰਸ਼ਨ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮਨਾਂ ਵਿੱਚ ਸਰਦਾਰਾਂ ਦੀ ਇਮੇਜ ਸੰਤਾ ਬੰਤਾ ਦੇ ਕਰੈਕਟਰਸ ਵਰਗੀ ਬਣਨੀ ਸਟਾਰਟ ਹੋਈ। ਕੌਨਸੀਕੁਐਂਟਲੀ ਹਰ ਪਾਸੇ ਸਰਦਾਰਾਂ ਨਾਲ ਮਜ਼ਾਕ ਹੋਣਾ ਸਟਾਰਟ ਹੋਇਆ। ਅਖਬਾਰਾਂ ਦੇ ਮੇਨ ਸਫ਼ਿਆਂ 'ਤੇ ਸੰਤਾ ਬੰਤਾ ਨਾਮ ਦੇ ਚੁਟਕਲੇ ਛਪਣੇ ਸਟਾਰਟ ਹੋਏ। ਸਕੂਲਾਂ ਵਿੱਚ ਸਰਦਾਰ ਬੱਚੇ ਬੁਲੀ ਹੋਣ ਲੱਗੇ ਐਂਡ ਕਿਸੇ ਵੀ ਪਾਸੋਂ ਸਰਦਾਰਾਂ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਵੀ ਬਹਾਦਰੀ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬੈਨ ਹੀ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ। ਅਫਸੋਸ ਦੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਇਹ ਵੀ ਸੀ ਕਿ ਸੰਤਾ ਬੰਤਾ ਕਰੈਕਟਰਸ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਵੱਲੋਂ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਇੱਕ ਫੇਮਸ
एंड पद्म विभूषण हासिल कर चुके सिख चेहरे खुशवंत सिंह वालों ही लिखे गए सन। खुशवंत सिंह एक ऑथर होने के नाल नाल एक पॉलिटिशियन लॉयर एंड हिंदुस्तान टाइम्स विच एक जर्नलिस्ट भी सी एंड इंदिरा गांधी के काफ़ी नेड़े होने करके उसकी ही सिफारिश से हिंदुस्तान टाइम्स विच एडिटर भी लग्या होया सी। जदों इंडियन चुटकलियां का दूजा नाम संता बंता एंड सरदार जोक्स बन गए तो बॉलीवुड ने भी किसी पासों कोई कसर ना छड्डी। कुछ अपनियां ने भी बल्दी ते तेल पाउण दा काम कीता, जिवें कि गुरप्रीत घुग्गी दी 2004 विच टी सीरीज़ नाल आई एक कॉमेडी कैसेट घुग्गी शू मंत्र विच अगेन संता बंता नाम दे सरदार चेहरे लैके उन्हां नूं किवें शो कीता वह जिन्ना जिन्ना देखी इमेजिन कर सकते हैं। जे कदे भी इन्हां लोकां तों इन्हां गल्लां उत्ते सवाल कीता गया तां देखियो बस एक ही आंसर आउणा कि इह तां जी बस लोकां दे एंटरटेनमेंट लई ही कीता जांदा। उदां साडी सोच बहुत चंगी ते उच्ची है, असीं बहुत जागरूक हाँ अपने विरसे दे बारे। कई वारी तां इंज लगदा जिवें पंजाबियां दी इमेज इदां बना दित्ती जिवें कि जदों दो पंजाबी आपस विच मिलदे ने तां उह जां तां इक दूजे नूं बल्ले बल्ले कहिंदे ने जां फिर हड़ीपा ऑल द टाइम, जां तां पंजाबी लस्सी ते सरों दा साग ही खांदे ने जां फिर बटर चिकन ते हर रात शराब नाल रज के ही सौंदे ने। ये सब गल्लां ग्राउंड रियालिटी तो कोहां दूर दियां ने। इन्हां गल्लां दे प्रभाव हेठ ही आके अपने पंजाबियां ने भी खूब शराब ते गाने बनाए, फिर लोकां उन्हां गाणियां ते ही रज के भंगड़े पाए। ये सब कैप्चर मैंटैलिटी दियां ही एग्जाम्पल्स नहीं ते फिर की ने। अगे वधदे होए गल करदे हाँ एक उस जोक बारे जो बहुत ही कॉमनली यूज़ किया जाता है कि सरदारां दे तां 12 वज गए। इस जोक नूं इदां प्रजेंट किया जाता है कि जिवें सरदार 12 वजन तो बाद पागलों वांग एक्ट कर लग पैंदे ने, बट अनफॉर्चुनेटली ना जाने क्यों कदे किसी सिरमौर सिख ने इस गल पिछे लुके असली सच नूं लोकां तक मास लैवल ते पहुंचाया ही नहीं। 12 वजन वाली गल इदां सी कि पंजाब मुढ़ तों इंडिया दा गेटवे होण करके मुगल या कोई होर बाहरलियां ताकतां पंजाब थ्रू ही एंटर करदियां सन इंडिया दे विच। ते जदों नादर शाह वर्गे इंडिया नूं लुट्टन आउंदे सन तां सिख गरीला नीति नाल रात नूं 12 वजन तो बाद अटैक करके नादर शाह ते उहदियां फौजां नूं ही लुट्ट लैंदे सन। तो जदों वह दिल्ली का खजाना लुट के उतों दिया कुड़ियों नूं भी चुक लिया सी तां सिख सरदार उहदे वापस जांदिया भी उहनूं लुट्टदे सन एंड कुड़ियों नूं भी बचाउंदे सन। ते कुछ मूर्ख लोकां ने 12 वजन वाली गल नूं चुटकलियां विच तब्दील कर दिता। किसी इंडियन स्कूल की बुक में महात्मा गांधी एंड जवाहर लाल नहरू वर्गे चेहरे जिन्ने उभार के दिखाए गए, उत्थे ही इन्हां नालों कई लख गुणा महान बहादुर सिख सरदार योधे फॉर एग्जाम्पल हरी सिंह नलूए वर्गे जिन्हां नूं आस्ट्रेलिया वर्गा मुल्क टॉप 10 वर्ल्ड कॉन्करस की लिस्ट में नंबर 1 ते रखता है एंड जेंगीज़ खान नूं दूजे ते। इहदे उल्ट अपने ही देश भारत में नैशनल लैवल ते इन्हां बारे कदे कोई खास गलबात दिहाड़ा जां प्रचार नहीं किया गया। सरदार जस्सा सिंह आलूवालिया, शाम सिंह अटारी, बाबा दीप सिंह जी शहीद, काली फूला सिंह वर्गे ओ योधे सूरमे जिन्हां बारे दुनिया के हर बच्चे बच्चे नूं पढ़ाउणा चाहीदा सी, जिस नाल उन्हां नूं पता चलता कि ये सिख योधे इन्नी बुढ़ी उम्रे भी किहड़े हौसले नाल किहड़े जोश दे नाल दुश्मनां दे दंद खट्टे करदे रहे। महाराजा रणजीत सिंह जी किवें 40 साल कदे ना भुलाए जा सकण वाला राज चला गए, की सी रणजीत सिंह दीआं मैनेजमेंट स्किल्स जिन्हें अड्ड अड्ड 12 मिसलां एक करके सिख अंपायर खड़ा कर दिता जिहदे वल कोई मुगल जां अंग्रेज अख तक नहीं कर सकिया। हुण की समझिए कि इन्हां सूझवान बहादुर सरदारां दी जगह सानू जो नकली सरदार दिखाए गए उहदे पिछे की कारण हो सकदा। याद रखो कि जिन्हां कौमां दे बच्चिआं नूं उहनां दे पुरखिआं दी दलेरी दे किस्से सुनाए जांदे हुण उहनां नूं अपनी ब्लड लाइन विच उह सूरमिआं वाले कण जरूर दिखणे आरंभ हो जांदे ने। जे ज्ञानी दित्त सिंह जी बारे बच्चिआं नूं दस्सिआ पढ़ाया जां लिखाया जांदा ਤਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗਣਾ ਸੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਵੇਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਹਾਉਂਦੇ ਉਸ ਟਾਈਮ ਦੇ ਆਰਿਆ ਸਮਾਜ ਦੇ ਫਾਊਂਡਰ ਸਵਾਮੀ ਦਯਾਨੰਦ ਜੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਇੰਟਲੈਕਟ ਉੱਤੇ ਬਹੁਤ ਮਾਣ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਟਲੈਕਚੁਅਲ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਬੜੀ ਬੁਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਰਾਇਆ ਸੀ। ਜੇ ਨਕਲੀ ਸਰਦਾਰਾਂ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਅਸਲੀ ਸਰਦਾਰ ਗਿਆਨੀ ਦਿੱਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਵਰਗੇ ਬੱਚਿਆਂ ਅੱਗੇ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੰਟਲੈਕਟ ਵੀ ਗਿਆਨੀ ਦਿੱਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਵਰਗਾ ਹੀ ਹੋਣਾ ਸੀ। ਬਟ ਸਟਿਲ ਗਿਆਨੀ ਦਿੱਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਾਰੇ ਤਾਂ ਬਹੁਤੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਹੀ ਪਤਾ ਹੋਵੇ, ਬਟ ਪਾਲਿਸੀ ਮੇਕਰਸ ਨੂੰ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਤਾਂ ਇਹ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਆਪਣੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਤੋਂ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਲੈ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਰਾਹਾਂ 'ਤੇ ਤੁਰ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਹੀ ਵਾਂਝੇ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉਲਟ ਜੋ ਨਕਲੀ ਸਰਦਾਰ ਸਾਨੂੰ ਵਾਰ ਵਾਰ ਦਿਖਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਸੂਝਵਾਨਾਂ ਜਾਂ ਬਹਾਦਰਾਂ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਕਿਤੇ ਨੇੜੇ ਤੇੜੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਹੁਣ ਜ਼ਰਾ ਸੋਚ ਕੇ ਦੇਖੋ ਕਿ ਅੱਜ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਕੀ ਹੈ। ਹਰ ਇੱਕ ਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਫੋਨ ਅਤੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਟੀਵੀ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਲੱਚਰਤਾ, ਗਾਣੇ, ਫਿਲਮਾਂ, ਨਸ਼ੇ ਨਾ ਚਾਹ ਕੇ ਵੀ ਇੰਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਿਖਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਦਿਮਾਗ ਵਿੱਚ ਉਹੀ ਕਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਉਹੀ ਕੁਝ ਸੋਚਣ ਸਮਝਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਹਾਂ ਜੋ ਖੁਦ ਦੇਖ ਪਾ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਹੀ ਆਪਣਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਬਹੁਤਿਆਂ ਦਾ ਇੰਟਲੈਕਟ, ਥੋਟ ਸਭ ਕੰਟਰੋਲ ਹੀ ਕਰ ਲਏ ਗਏ ਜਾਪਦੇ ਨੇ।
टिकटॉक ते अपनियां कुछ पंजाबणा की करदियां ने इस तों भी कोई ओला नहीं। हुण उन्हां दे ब्रेन विच कोई इनवेंटिव थॉट आवे भी किवें? लॉजिकल गल्लां दी घाट भी तां ही है क्योंकि माइंड दा मेजर पार्ट वह गंद नाल भरिया हुआ है जिस नाल कोई क्रिएटिव थॉट तां कदे आ भी नहीं सकते। तां करके ही रीसेंट पास्ट विच किन्ने कु पंजाबी मुंडे कुड़ियां वर्ल्ड लैवल ते कुछ कर पाए ते जे समझो तां जवाब तुहाडे कोल ही है। हुण इहदे नाल होया कि कुछ सिख फैमिलीज़ विच पैदा होए लोग जिन्हां ने अपने आप नूं सिख इतिहास तों वांझा कर लिया सी वह भी हौली हौली उही कुछ करन लग पे जिहो जिहा उहनां नूं इह एंटी सिख लोग बनाउणा चाहुंदे सन। जिहदी एग्जाम्पल अज सोशल मीडिया से आम ही देखी जा सकती है या फोटो विच भी तुसीं देख सकते हो। ट्रैक्टर उत्ते निशान साहब सिरां ते दस्तारा एंड चेहरियां उत्ते सलवाडोर डाली का मास्क। तुसीं मिसाल वजो पंजाब विच वजदे कई गीतां विचली गीतकारी तों खुद हिसाब लगाओ जो अपनियां ही पग्गां या कुड़ियां उत्ते कमेंट करदी हुई की लिखदी रही एंड स्टिल की लिख रही है। ये गल्लां भी अगेन सिख जोक्स वांगू एंटरटेनमेंट के झोले विच ही पा दित्तियां जांदियां ने। इन्हां गल्लां नूं इग्नोर करदे करदे कुछ लोकां विच सिखां लई इन्ना डूंघा स्टीरियोटाइप बनदा गया कि अज उह लोक भी सिखां दे गल पैणा शुरू होए जो उन्हां दे परछावें तों वी डरिया करदे सी। कई लोगों का इन्हां सिखां उत्ते बनदे जोक्स और फनी करैक्टर्स नूं लैके एक कॉमन नैरेटिव हुंदा कि इह तां जी जस्ट एक एंटरटेनमेंट ही है, नथिंग मोर दैन दैट और परसनल। बट इन माई पॉइंट ऑफ व्यू इस वर्तारे नाल सिख कौम दी लोकां अगे इहो जिही छवि पेश हुंदी है जो सिखां नाल दूर दूर तक मैच नहीं करदी। इसलिए हर सिख नूं अपना इतिहास पढ़ना बहुत जरूरी है तां जो अगलियां पीढ़ियां नूं अपनी होंद बारे राइट इनफॉर्मेशन पास की जा सके। अदरवाइज जिवें पहलां पहल पंजाबी लैंग्वेज एक सैकेंड क्लास लैंग्वेज पोर्टरे करके बच्चियां नूं हिंदी एंड इंग्लिश वल मोल्ड किया गया, उदां ही इतिहास नाल छेड़खानियां भी कीतियां गईयां जा रहियां ने। इहदे विच भी किसी प्रकार का कोई डाउट नहीं कि हर कौम नूं अपने इतिहास उत्ते माण हुंदा है एंड हर बच्चे नूं अपने पुरखियां बारे जानण दा पूरा हक होना चाहीदा है। पर सोच के देखो जे उही बच्चे आ टीवी उत्ते दिखाए जांदे नाटकी सरदारां नूं देखणगे तां की समझणगे ने की सिखणगे। इन्हां गल्लां नूं देखदे होए ही 2017 विच सिख लॉयर हरविंदर चौधरी ने SGPC दे कहण दे उत्ते सुप्रीम कोर्ट विच सरदारां उत्ते बणदे जोक्स नूं ऑनलाइन एंड ऑफलाइन बैन करवाउण लई PIL भी फाइल कीती सी। बट अनफॉर्चुनेटली जस्टिस दीपक मिश्रा वल्लों ये PIL इन्नी गल कह के डिनाई कर दित्ती गई कि वी कैन नॉट ले डाउन मॉरल गाइडलाइंस टू स्टॉप सरदार जोक्स। सो दोस्तों ये कुछ वो गल्लां जो ना जाने किस कॉन्सपिरेसी के अधीन आ कि सिखां नूं टारगेट किया गया क्योंकि इतिहास में सिखां की तस्वीर कदे भी आ जोकरां वर्गी नहीं सी। तां करके ही हैरानी हुंदी है जो कौम सदियां तों हिंदुस्तान की सरहदां की राखी करती रही एंड कर रही है, कदे मुगलां नाल लड़के एंड कदे गोरियां दे नाल। वर्ल्ड वॉर विच भी जिन्हां सिखां ने किसी तीजे लिए अपनियां जानां निशावर कर दित्तियां, हिंदुस्तान की आजादी लिए सब तो वध जानां कुरबान कर दित्तियां होण, उन्हां नूं जिस ढंग नाल लोकां अगे पेश किया गया उहदा दर्द तां शायद ही कदे घट होवे। तुसीं की सोचते हो इन्हां गल्लां दे बारे? अपने कीमती विचार कॉमेंट बॉक्स विच जरूर शेयर करो। जल्द मिलते हैं किसी नैक्सट इनफॉर्मेटिव वीडियो दे नाल। टिल दैन कीप लर्निंग एज़ वैल इंप्रूविंग। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।